हम सब की सुबह की शुरुआत कुछ अजीब और रोमांचक होती है। तो मेरे साथ भी आज कुछ अजीब हुआ। जब मैं बगीचे से अमरूद तोड़ रहा होता हूँ तो मैंने देखा कि एक पक्षी फड़फड़ा रहा होता है। इसे इसे 7 बहनों और भाइयों का झुंड भी बोलते हैं और इसे कई ग्रामीण क्षेत्रों में पैपा और या गगई कह के भी पुकारते हैं। तो फिर मैंने इसे पानी पिलाया और इसे फिर हमने रिलीज़ कर दिया। तो हमें आज बहुत ही खुशी महसूस हो रही थी। तो ये बताएं, आपके यहाँ इसे किस नाम से बोलते हैं, पुकारते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में और शहरों में? कमेंट में ज़रूर लिखें।